हेलो दोस्तों, ये है कोल्ड रोल। ये जो कि सर्दी खांसी बुखार में बहुत बेस्ट काम करती है। इसकी कंपोजिशन की बात करें तो पैरासीटामोल, लोरोटाडीन, फेनाइलफेरामाइन, हाइड्रोक्लोराइड, डेक्स्ट्रोमेथाफेन, हाइड्रोबिन, जो कि बहुत अच्छा काम करती है। सर्दी खांसी बुखार हो, हल्का बदन में दर्द हो, उसके लिए बहुत अच्छा काम करती है। मार्केट में आपको कहीं पर भी मिल जाएगा आसानी से, कोई भी कंपनी का। आप कोल्ड नाम से बोलेंगे तो आप कहीं पर भी आपको मिल जाएगा। बहुत बेस्ट काम करती है। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल को शेयर करें। थैंक यू सो मच।